एक गांव का चालाक किसान हर रोज ट्रक भर के अंडे बेचने जाता था, जबकि उसके पास सिर्फ एक ही मुर्गी थी। लोग हैरान थे कि इतने अंडे आखिर आ कहां से रहे हैं। एक दिन कुछ पड़ोसी उसके फार्म में छुप कर चले गए। अंदर का मंजर देखकर सबके होश उड़ गए। वहाँ असली मुर्गी नहीं, मशीनों से नकली अंडे बन रहे थे। सब कुछ झूठ का खेल था। फिर एक दिन किसान अंडे बेचने निकला। रास्ते में अचानक एक ट्रैक्टर ने ट्रक को टक्कर मार दी। भयानक हादसे में किसान की जान चली गई। लोग उस बेचारी मुर्गी को इल्जाम देने लगे, पर असली गुनहगार वो इंसान था जो लालच में अंडों का झूठा खेल खेल रहा था। तो इस मासूम मुर्गी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो